अरे लड़की देख ले पिंग लेकर आई। अरे अब के बाद नहीं पिंगला भाई। अबे स्पैम ठीक साथ पर भाई पता नहीं कहां जा रहे हैं। ज्यादा है। एक बार उधर से एक बार इधर से। अरे और भाई एकदम हेलमेट सब है गंजा के बोला। अरे यार मेरा हेलमेट लेके भाग गया भाई। पकड़ो जेफी ब्रो हेलमेट लेके भाग गया वो। ठीक है नहीं कोई मार। हैकर इज बैक।